एक बाग में टिंकर बिल्ली और चीकू तोता रहते थे। टिंकर रोज चीकू से कहती, तुम सिर्फ बोल सकते हो, काम कुछ नहीं करते। एक दिन बाग में चोर आ गया। टिंकर सो रही थी। चीकू ने जोर से चीख कर सबको जगा दिया। चोर भाग गया। टिंकर शर्मिंदा होकर बोली, आज समझ आया हर किसी की अपनी अहमियत होती है। सबक: मजाक और घमंड से दोस्ती कमजोर होती है, इज्जत से रिश्ते मजबूत बनते हैं। सब्सक्राइब नाउ एंड लाइक माई ऑल वीडियोज। थैंक यू।